फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नर्सिंग विद मुकेश। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हो कि आज हम इस क्लास में किस किस टॉपिक पे बात करेंगे, क्या क्या टॉपिक होंगे। तो जैसा कि थंबनेल पे आप देख रहे हो, तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे एक तो हार्ट साउंड की। क्या होते हैं हार्ट में जो साउंड होते हैं, वो कितने टाइप के होते हैं और क्यों आते हैं हार्ट में साउंड, तो उसके बारे में बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे हम कार्डियक आउटपुट की। क्या होता है कार्डियक आउटपुट, उसी के साथ यहाँ पे हम बात करेंगे इस क्लास में स्ट्रोक वॉल्यूम की। और स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ साथ यहाँ पे हम बात करेंगे कि हमारे कार्डियक आउटपुट को, हार्ट के कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं, तो उसके बारे में आज डिटेल में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, लास्ट तक बने रहिए, कंटिन्यू बने रहिए, मजा आएगा क्लास में। और चैनल को सब्सक्राइब करो यार, आजकल थोड़ा सा मजा नहीं आ रहा। तो फ्रेंड्स, कंटिन्यू रहो यार, वीडियो को देखो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स को। तो फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हार्ट साउंड। ठीक है फ्रेंड, तो आज की फर्स्ट हेडिंग डाल देते हैं हम हार्ट साउंड। हार्ट साउंड्स मतलब एक से ज्यादा होते हैं तो ऐसा आएगा हार्ट साउंड्स। ठीक है फ्रेंड, हार्ट साउंड्स पढ़ने से पहले यहां पे हम बना देते हैं डायग्राम। हार्ट का डायग्राम जरूरी है क्योंकि इसी से समझ में आ जाएगा चित्र। हार्ट का बना देते हैं डायग्राम। ठीक है फ्रेंड, हार्ट का बना दिया यहां पे डायग्राम। तो फ्रेंड, जब अब हार्ट साउंड की बात करते हैं, आपने देखा होगा यहां पे जब कोई डॉक्टर चेक करता है, यहां पे जब फेफड़ों को चेक करता है तो वो तो क्या करते हैं, लंग्स में किस प्रकार का साउंड आता है उसको चेक करते हैं, कोई कफ तो नहीं है। उसके बाद यहां भी अगर कोई पेशेंट हार्ट का पेशेंट है तो स्टेथोस्कोप रख के यहां पे चेक किया जाता है। और स्टेथोस्कोप का जो पार्ट रखा जाता है उसको बोलते हैं डायफ्राम। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता दूं स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप होता है फ्रेंड, आपको जो डॉक्टर के पास होता है ना, गले में लटका रहता है, उसको बोलते हैं स्टेथोस्कोप। और स्टेथोस्कोप में क्या क्या पार्ट होते हैं मैं बताऊं आपको। इस प्रकार स्टेथोस्कोप होता है फ्रेंड, ऐसे मान लो, और ये होता है आगे जिसको रखते हैं। ठीक है, ये वाला पार्ट है, ये वाले पार्ट कान पे रहेंगे, कान पे लगाते हैं ऐसे। ठीक है, और फिर उसको हार्ट साउंड को चेक करते हैं, तो इसको बोलते हैं फ्रेंड डायफ्राम। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, डायफ्राम। स्टेथोस्कोप का डायफ्राम बोलते हैं और इनको बोलते हैं ईयर पीस। ठीक है फ्रेंड, ईयर पीस। तो ये डायफ्राम जैसे रखते हैं हार्ट के ऊपर या लेफ्ट साइड में चेस्ट के ऊपर, तो हमें हार्ट साउंड सुनाई देती है। और इस टेक्निक को क्या बोलते हैं फ्रेंड, अस्कल्टेशन। अस्कल्टेशन शब्द जब आप नर्सिंग में, जब आपकी क्लिनिक ड्यूटी लगेगी या आप फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग पढ़ोगे तो वहां पे अस्कल्टेशन आएगा, क्योंकि अस्कल्टेशन भी एक प्रोसेस है। किस प्रकार साउंड को चेक किया जाता है, तो वहां पे किस प्रकार ऐसे बोलेंगे, आपको पेशेंट को अस्कल्ट किया तो मतलब आपने वहां पे आवाज सुनी, स्टेथोस्कोप से सुनी। तो यहाँ पे इस चीज को बोलते हैं अस्कल्टेशन। तो फ्रेंड, जो हार्ट साउंड है वो किसके द्वारा सुना जाता है, स्टेथोस्कोप के द्वारा। और क्या रखा जाता है चेस्ट के ऊपर, लेफ्ट चेस्ट के ऊपर या हार्ट के ऊपर क्या रखा जाता है, क्या रखा जाता है, डायफ्राम, स्टेथोस्कोप का डायफ्राम। अब फ्रेंड, यहां बात करें कि जो हार्ट साउंड होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो फ्रेंड, हार्ट साउंड की बात करें तो यहां पे दो प्रकार के हार्ट साउंड होते हैं, एक होता है S1, एक होता है S2। ठीक है फ्रेंड, इसको नाम दे दिया गया S1 S2। S1 साउंड कब आएगा, S1 साउंड कब आता है, इसका नाम है
लब। ऐसा साउंड आता है जब स्टेथोस्कोप से सुनते हैं तो लब का साउंड आता है, लब लब लब, ऐसा साउंड आता है हमारे हार्ट में। तो साउंड किसकी किसकी वजह से आते हैं फ्रेंड? फ्रेंड यहां पे दो वॉल्व हैं। हार्ट साउंड, हार्ट में जो साउंड बनते हैं वो वॉल्व के बंद होने से और खुलने से जो साउंड क्रिएट होता है वही हार्ट साउंड होता है। तो फ्रेंड ये वॉल्व कौन सा है? ये है ट्राइकस्पिड वॉल्व और ये है मिट्रल वॉल्व। ठीक है फ्रेंड, ये ट्राइकस्पिड वॉल्व और ये मिट्रल वॉल्व। जब वेंट्रिकल, दोनों वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है, वेंट्रिकल सिस्टोल होता है या वेंट्रिकल, दोनों वेंट्रिकल्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो ये जो दोनों वॉल हैं, कौन कौन से वॉल? ट्राइकस्पिड वॉल और मिट्रल वॉल। ये दोनों वॉल क्या होते हैं? वॉल्व्स क्या होते हैं? बंद हो जाते हैं। दोनों वॉल्व क्या हो जाते हैं? बंद हो जाते हैं। तब फ्रेंड कौन सा साउंड आता है? S1 साउंड यानी लब साउंड आता है। कौन सा साउंड आता है? लब साउंड आता है। कब आता है ये? वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन में। क्या होता है उसमें? ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व क्लोज्ड। ठीक है फ्रेंड, दोनों वॉल्व क्लोज हो जाते हैं जब वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होता है, तब लब साउंड आता है। दूसरे साउंड की बात करें फ्रेंड, जो दूसरा साउंड है वो उसको बोलते हैं डब, DUB, डब, लब डब। तो फ्रेंड ध्यान रखना, कभी आपसे पूछे कि हर्ट साउंड कैसा होता है? लब डब। कैसा होता है? लब डब। ठीक है, तो लब डब साउंड होता है। दूसरा साउंड है डब। अब ये डब साउंड क्यों आता है फ्रेंड? फ्रेंड यहां पे होता है, यहां पे क्या होता है? पल्मोनरी वॉल्व और यहां पे एओर्टा होती है, तो एओर्टिक वॉल्व। ये वाला क्या होता है? एओर्टिक वॉल्व। जो जहां से एओर्टा निकलती है लेफ्ट वेंट्रिकल से, वहां होता है एओर्टिक वॉल्व। तो जो डब साउंड आता है फ्रेंड, वो डब साउंड जो पल्मोनरी वॉल्व एंड एओर्टिक वॉल्व, पल्मोनरी एंड एओर्टिक वॉल्व क्लोज होते हैं, क्लोज्ड। जब क्या होगा? वेंट्रिकल रिलैक्स होता है, दोनों वेंट्रिकल जब रिलैक्स होते हैं तो ये जो दोनों वॉल्व हैं, एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व, क्या हो जाते हैं? क्लोज हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। ये क्या हो जाते हैं? बंद हो जाते हैं, क्योंकि ये रिलैक्स होगा, ये रिलैक्स होगा तो यहां से बैकफ्लो इधर नहीं आ जाए, इसकी वजह से ये दोनों वॉल्व क्लोज हो जाते हैं, जिसकी वजह से कौन सा साउंड आता है फ्रेंड? S2 साउंड आता है, यानी डब साउंड आता है। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। लब डब दो साउंड होते हैं फ्रेंड, और दोनों जो साउंड आते हैं, लब साउंड आता है वो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन में आता है। ट्राइकस्पिड और मिट्रल वाल्व जब बंद होते हैं तब कौन सा साउंड आता है? लब। और जब पल्मोनरी एंड एओर्टिक वॉल्व बंद होते हैं तब क्या हो जाता है? तब क्या होते हैं? डब का साउंड आता है। किसका साउंड आता है फ्रेंड? डब का साउंड आता है। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। दोनों साउंड है वो चारों वॉल्व के क्लोज होने पे आते हैं। मिट्रल वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व पे लब का साउंड आएगा, और पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व जब बंद होता है तब डब का साउंड आएगा। ठीक है फ्रेंड, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। यह है हार्ट साउंड। इसके बाद फ्रेंड हम बात करेंगे कार्डियक आउटपुट। किसकी बात करेंगे? कार्डियक आउटपुट। अब हम बात करेंगे कार्डियक आउटपुट की। क्या होता है कार्डियक आउटपुट?
फ्रेंड अब बात करेंगे हम कार्डियक आउटपुट। क्या होता है कार्डियक आउटपुट? कार्डियक आउटपुट फ्रेंड्स, एक मिनट में दोनों वेंट्रिकल से या प्रत्येक वेंट्रिकल से, ईच वेंट्रिकल से जो ब्लड पंप होता है, ध्यान से समझना, यहां पे हम बात कर रहे हैं कार्डियक आउटपुट की। ठीक है, एक मिनट में क्या होता है, जो वेंट्रिकल से, ईच वेंट्रिकल से ब्लड पंप होता है, ब्लड पंप होता है एक मिनट में। फ्रेंड यहां पे ध्यान रखना, एक मिनट में ईच वेंट्रिकल से, प्रत्येक वेंट्रिकल से एक मिनट में जो ब्लड पंप होता है, इसके द्वारा भी इसके द्वारा भी, एक की बात कर रहे हैं हम, एक के द्वारा, एक वेंट्रिकल के द्वारा, ईच वेंट्रिकल के द्वारा, प्रत्येक वेंट्रिकल के द्वारा जो ब्लड पंप होता है एक मिनट में जो ब्लड पंप होता है ईच वेंट्रिकल से, उसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। ठीक है फ्रेंड, इसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट को हम लीटर में प्रेजेंट करते हैं। लीटर में क्या करते हैं? प्रेजेंट, लीटर पर मिनट। लीटर पर मिनट में कार्डियक आउटपुट को प्रेजेंट करते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं। इसको लीटर में लिखा जाता है कार्डियक आउटपुट को। ठीक है, ये होता है कार्डियक आउटपुट। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड। अब यहां पे एक चीज और आती है, स्ट्रोक वॉल्यूम। दोनों एक दूसरे से इंटरलिंक हैं। स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम, कार्डियक आउटपुट में हमने क्या बात की थी? एक मिनट में, ठीक है, एक मिनट में जो ब्लड पंप होता है ईच वेंट्रिकल से, उसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। बट स्ट्रोक वॉल्यूम में यहां पे आएगा ईच कॉन्ट्रैक्शन या ईच हार्ट बीट। ध्यान रखना, यहां ईच कॉन्ट्रैक्शन में या ईच हार्ट बीट में जो ब्लड पंप होता है, किसके द्वारा? वेंट्रिकल के द्वारा, ईच वेंट्रिकल के द्वारा, उसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। उसको यहां पे तो एक मिनट में, यानी 60 सेकंड में, और यहां पे एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है यानी 0.8 सेकंड में। ये साइकिल, कार्डियक साइकिल, एक कार्डियक साइकिल में यानी एक बार कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। ठीक है, यानी ईच हार्ट बीट में। ठीक है, और ये हो रहा है एक मिनट में, एक मिनट में हो रहा है। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। एक मिनट में हो रहा है, और यहां पे हमारा जो हार्ट है एक मिनट में कितनी बार बीट करता है फ्रेंड? एक मिनट में कितनी बार बीट करेगा? नॉर्मली बात करें तो 74 या 72 पर मिनट। ठीक है, 74 बीट पर मिनट। एक मिनट में 74 बार क्या होता है? हार्ट, उसकी हार्ट बीट करता है। तो जो कार्डियक वॉल्यूम है वो एक मिनट में निकालता है। कार्डियक वॉल्यूम क्या करता है? एक मिनट में। और एक मिनट में ये कितनी बार निकाल रहा है? स्ट्रोक वॉल्यूम एक मिनट में कितनी बार निकाल रहा है? एक मिनट में कितनी बार निकाल रहा है फ्रेंड? 74 बार। 74 बार निकाल रहा है ये, क्योंकि 74 बार हार्ट बीट कर रहा है। तो यहां पे कार्डियक आउटपुट का जो एक सूत्र मानो या फॉर्मूला मानो फ्रेंड,
जो कार्डियक आउटपुट है वो हो जाएगा स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट बीट। क्या हो जाएगा फ्रेंड? हार्ट बीट। अब यहां पे फ्रेंड स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करें, ये तो समझ में आ गया कार्डियक आउटपुट ये 1 मिनट में हो रहा है, क्योंकि ये हार्ट बीट हर बीट में हो रहा है, तो 1 मिनट में कितनी बार हार्ट बीट करेगा? 72 बार या 74 बार। और यहां पे स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करें फ्रेंड, स्ट्रोक वॉल्यूम हर बीट में स्ट्रोक वॉल्यूम हर बीट में 70 ml के आसपास 70 ml के आसपास ब्लड को पंप करता है। 70 ml ब्लड को पंप करता है स्ट्रोक वॉल्यूम के द्वारा हार्ट। तो 70 ml को करता है, कितना करता है? 70 ml। तो इसको अगर कैलकुलेट करेंगे तो फ्रेंड 5.4 लीटर आ जाएगा। तो जो कार्डियक आउटपुट है फ्रेंड वो 5.4 लीटर पर मिनट, मतलब हमारा जो हार्ट है 1 मिनट में 5 लीटर के आसपास ब्लड को पंप करता है। 5 लीटर के आसपास ब्लड को क्या करता है? हमारा हार्ट 5 लीटर के आसपास ब्लड को पंप करता है। फ्रेंड यहां पे हम बात करें, ये जो 5 लीटर है ना, अगर आप एक्सेसिव एक्सरसाइज करते हो तो आपकी क्या बढ़ जाएगी? हार्ट बीट बढ़ जाएगी। हार्ट बीट बढ़ेगी तो क्या बढ़ेगा? कार्डियक आउटपुट बढ़ जाएगा। तो ये 5 लीटर से 25 लीटर पर मिनट तक भी होता है, 35 लीटर पर मिनट तक भी कार्डियक आउटपुट होता है। लेकिन ये किसमें होता है? जो खिलाड़ी होते हैं, धावक होते हैं, जो बहुत एक्सट्रीमली लेवल की एक्सरसाइज करते हैं, उनमें क्या होता है? 25 से 35 लीटर पर मिनट तक भी कार्डियक आउटपुट पहुंच जाता है। 25 से 30 लीटर पर मिनट भी कार्डियक आउटपुट पहुंच जाता है। तो ये डिपेंड करता है, बहुत सारे फैक्टर हैं इस कार्डियक आउटपुट को जो अफेक्ट करते हैं, वो हम बात करेंगे अभी। तो फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कार्डियक आउटपुट और स्ट्रोक वॉल्यूम क्या है। स्ट्रोक वॉल्यूम एक हार्ट बीट में, पर हार्ट बीट में जो वेंट्रिकल के द्वारा, ईच वेंट्रिकल के द्वारा जो ब्लड पंप होता है उसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और 1 मिनट में जो ईच वेंट्रिकल के द्वारा जो ब्लड पंप होता है उसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। एक बीट पे ईच वेंट्रिकल से 70 ml के आसपास ब्लड पंप होता है, ब्लड बार फेंका जाता है हार्ट से 70 ml के आसपास। तो टोटल हम कार्डियक आउटपुट की बात करें तो स्ट्रोक वॉल्यूम मल्टीप्लाई बाय हार्ट बीट या हार्ट रेट बोल सकते हो आप इसको, हार्ट बीट की जगह इसको हार्ट रेट भी बोल सकते हो, ठीक है, हार्ट रेट भी बोल सकते हो। तो टोटल जो हमारा एक नॉर्मल एडल्ट की बात करें, एक हेल्दी एडल्ट की बात करें, तो उसका कार्डियक आउटपुट 5.4 लीटर पर मिनट होता है। एथलेटिक्स की बात करें तो 25 लीटर के आस 25 से 35 लीटर भी पहुंच जाता है, जो खिलाड़ी होते हैं जो एक्सट्रीम लेवल पे एक्सरसाइज करते हैं। फ्रेंड यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, समझ में आ गया होगा। इसके बाद फ्रेंड हम बात करेंगे फैक्टर अफेक्टिंग द कार्डियक आउटपुट। वो कौन कौन सा फैक्टर है जो कार्डियक आउटपुट को क्या करते हैं? अफेक्ट करते हैं। फैक्टर अफेक्टिंग द कार्डियक आउटपुट। पहले मैं यहां पे एक वो बना देता हूं, एक तरह से क्या बना दूं, पॉइंट लिख देता हूं, फिर एक एक को हम डिटेल में डिस्क्राइब करेंगे। तो यहां पे लिखेंगे फ्रेंड आज हेडिंग फैक्टर अफेक्टिंग द कार्डियक आउटपुट। वो कौन से फैक्टर हैं जो कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो यहां पे फ्रेंड हम बात करें सबसे पहले स्ट्रोक वॉल्यूम। ए स्ट्रोक वॉल्यूम,
स्ट्रोक वॉल्यूम क्या करेगा, स्ट्रोक वॉल्यूम भी किसको अफेक्ट करता है, कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करता है। अब स्ट्रोक वॉल्यूम में भी दो चीजें हैं जो स्ट्रोक वॉल्यूम को अफेक्ट करती है, स्ट्रोक वॉल्यूम को भी अफेक्ट करती है। दो कौन सी चीजें हैं, आर्टेरियल ब्लड प्रेशर एंड ब्लड वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम को भी ये दो चीजें अफेक्ट करती है, आर्टेरियल ब्लड प्रेशर एंड ब्लड वॉल्यूम। ये भी इसको क्या करती है, अफेक्ट करती है, किसको, हमारे स्ट्रोक वॉल्यूम को। दूसरी बात करें फ्रेंड तो यहां पे वीनस रिटर्न, वीनस रिटर्न मतलब जो वीनस ब्लड आता है राइट एट्रियम में उसको बोलते हैं वीनस रिटर्न। तो वीनस रिटर्न किसको अफेक्ट करता है, कार्डियक आउटपुट को। बट बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं जो इस वीनस रिटर्न को भी अफेक्ट करते हैं, वीनस रिटर्न को भी क्या करते हैं, वो अफेक्ट करते हैं। तो वो कौन कौन से हैं, तीन फैक्टर है। इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी, ठीक है, उसके बाद स्केलेटल मसल पंप, ठीक है, उसके बाद पल्मोनरी पंप, ठीक है। दो चीजें होगी, स्ट्रोक वॉल्यूम, वीनस रिटर्न, ये क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं किसको, कार्डियक आउटपुट को। और कार्डियक आउटपुट को भी यहां पे वीनस रिटर्न को भी कौन अफेक्ट करता है, अफेक्ट ऑफ ग्रेविटी, स्केलेटल मसल पंप, पल्मोनरी पंप। अभी मैं बात करूंगा, समझ में आ जाएगा सब क्या क्या चीजें हैं ये। इसके बाद एक फैक्टर और रह गया फ्रेंड, यहां पे लिख देता हूं मैं, थर्ड है हार्ट रेट या पल्स रेट भी क्या करती है, इस कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करती है। हार्ट रेट भी क्या करती है, कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करती है, कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करती है, कार्डियक आउटपुट को क्या करती है, अफेक्ट करती है। यहां पे पल्मोनरी के साथ साथ या पल्मोनरी लिखो या रेस्पिरेशनल, रेस्पिरेशन या रेस्पिरेशन पंप भी लिख सकते हो फ्रेंड, पल्मोनरी या रेस्पिरेशन पंप भी लिख सकते हो यहां पे, ठीक है फ्रेंड, पल्मोनरी या रेस्पिरेटरी पंप भी लिख सकते हो, ठीक है फ्रेंड। हार्ट रेट की बात करें तो हार्ट रेट को कौन कौन अफेक्ट करता है फ्रेंड, एक तो फ्रेंड ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, उसकी बात करेंगे, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। दूसरा यहां पे हार्मोन्स, हॉर्मोन्स, यहां पे बात करें जेंडर, एज, उसके बाद करें टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर लिख दूं मैं, बॉडी टेम्परेचर, और पोजीशन, बॉडी पोजीशन, बॉडी पोजीशन, बॉडी पोजीशन। तो ये सारे फैक्टर हैं जो ये तीन मेन हैं, मेन तीन है फ्रेंड, स्ट्रोक वॉल्यूम, वीनस रिटर्न और हार्ट रेट। ये तीन किसको अफेक्ट कर रहे हैं, कार्डियक आउटपुट को। फिर इनको, स्ट्रोक वॉल्यूम को आर्टेरियल ब्लड प्रेशर और ब्लड वॉल्यूम, वीनस रिटर्न को इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी, स्केलेटल मसल पंप या एंड रेस्पिरेटरी पंप। उधर बात करें हार्ट रेट को, एनएस ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, हार्मोन्स, जेंडर और एज, पोजीशन, बॉडी पोजीशन एंड बॉडी टेम्परेचर। ये किसको करते हैं, इन तीनों, इसको हार्ट रेट को। और ये सारे मिलके क्या करते हैं फ्रेंड, ये सारे मिलके इस कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करते हैं।
कार्डियक आउटपुट को क्या करते हैं फ्रेंड, अफेक्ट करते हैं। अब फ्रेंड यहां पे एक एक की बात करते हैं हम। स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम आपको पता चली गया, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, ठीक है। स्ट्रोक वॉल्यूम का आपको पता चल गया। स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है, ईच हार्ट रेट या ईच बीट में जो वेंट्रिकल के द्वारा ब्लड पंप होता है 70 ml, उसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। बट क्या होता है फ्रेंड, ये कब करे, स्ट्रोक वॉल्यूम कब बनेगा, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा। वेंट्रिकल क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले उसमें क्या आएगा, ब्लड आएगा। वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन होने से पहले तो ब्लड आएगा, जब भी तो कॉन्ट्रैक्शन होगा, उससे पहले ब्लड भरेगा। कॉन्ट्रैक्शन से पहले जब वेंट्रिकल क्या होगा, रिलैक्स होगा, तो उस स्थिति को बोलते हैं फ्रेंड, उस स्थिति को बोलते हैं प्रीलोड। क्या बोलते हैं, प्रीलोड बोलते हैं, या बोलते हैं वेंट्रिकुलर एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम। इसको बोलते हैं VEDV। क्या बोलते हैं फ्रेंड, VEDV। ये समझ में नहीं आया होगा आपको, मैं बताऊंगा दोबारा। स्ट्रोक वॉल्यूम कब क्रिएट होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम जब होता है जब वेंट्रिकल क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। लेकिन वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले भी तो वेंट्रिकल में ब्लड आया होगा, वेंट्रिकल में ब्लड आया होगा। और जब वेंट्रिकल में पहले ब्लड आया होगा तो उस चीज को बोलते हैं प्रीलोड, यानी पहले वो भरा होगा, वेंट्रिकल भरा होगा। अब इसमें ब्लड आया कॉन्ट्रैक्शन से पहले, तो इसमें ब्लड कब आएगा, जब यहां से प्रॉपर सुपीरियर वेना केवा, इंफीरियर वेना केवा से प्रॉपर वीनस ड्रेनेज अच्छा होगा, तभी तो आएगा ना। जब वीनस ड्रेनेज आएगा, वीनस ड्रेनेज अच्छा आएगा, तभी तो क्या होगा, तभी तो ये स्ट्रोक वॉल्यूम बनेगा। स्ट्रोक वॉल्यूम ही नहीं होगा, नहीं तो जब यहां से ही कमाना स्टार्ट होगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम नहीं होगा। जब यहां से प्रॉपर वीनस ड्रेनेज आएगा, तब प्रीलोड प्रॉपर होगा, तब जाके वो जब फिल होगा, जब उसकी स्ट्रेच होगी, जैसे ही ये भरेगा, भरते ही क्या होगा, वेंट्रिकल जैसे ये भर जाएगा, वेंट्रिकल पहले प्रीलोड होते हैं, जैसे जैसे उसकी इसका प्रेशर इससे ज्यादा हो जाएगा एट्रियम से, तो ये वेंट्रिकल भर जाएगा। वेंट्रिकल भरते ही क्या होगा, ये स्ट्रेच होगी ना, इसकी मायोकार्डियम स्ट्रेच होगी। स्ट्रेच होते ही फिर वो क्या है, एक इंपल्स आएगी उसकी कॉन्ट्रैक्शन की क्या आएगी, इंपल्स आएगी, जिससे क्या है फिर कार्डियक वॉल्यूम बढ़ जाएगा। कार्डियक वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कार्डियक वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कार्डियक वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अगर मान लो इधर से ही वीनस ड्रेनेज कम आ रहा है, वीनस ड्रेनेज कम आ रहा है, तो कार्डियक आउटपुट क्या हो जाएगा, घट जाएगा, या स्ट्रोक वॉल्यूम क्या हो जाएगा, घट जाएगा। जिससे स्ट्रोक वॉल्यूम घटेगा तो कार्डियक आउटपुट भी घटेगा। एक्सरसाइज में बात करें, एक्सरसाइज में यही तो होता है फ्रेंड, जब एक्सरसाइज करते हो तो वीनस ड्रेनेज बढ़ जाता है। ये जो सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा से जो वीनस ड्रेनेज है वो क्या होता है, वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से स्ट्रोक वॉल्यूम, जैसे ही वीनस ड्रेनेज बढ़ेगा स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट अपने आप बढ़ जाएगा। ठीक है फ्रेंड, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, अब मान लो वीनस ड्रेनेज बहुत ज्यादा हो गया, वीनस ड्रेनेज बहुत ही ज्यादा हो गया, वीनस ड्रेनेज ज्यादा हो गया मींस वीनस ड्रेनेज ज्यादा हो गया, तो इसमें क्या है, ये फास्ट हो गया, ये तो वही काम करेगा ना। स्ट्रोक वॉल्यूम तो 70 ml ही निकाल, जैसे एक आप
नॉर्मल बात करो कि नॉर्मल बात करता हूं, स्ट्रोक वॉल्यूम कितना निकालेगा 70 ml, ठीक है, ईच कॉन्ट्रैक्शन में। बट यहां पे जो ब्लड पहुंच रहा है वो 100 ml पहुंच रहा है मान लो, तो उसमें क्या हो जाएगा, हार्ट में लोड पड़ेगा, हार्ट में वर्कलोड बढ़ जाएगा। हार्ट में जैसे वर्कलोड बढ़ेगा हार्ट फेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड, हार्ट फेल हो जाएगा। तो इस प्रकार स्ट्रोक वॉल्यूम हमारे कार्डियक आउटपुट को क्या करता है, अफेक्ट करता है। अब यहां पे दो चीजें, आर्टेरियल ब्लड प्रेशर और ब्लड वॉल्यूम, ये किसको अफेक्ट करते हैं, ये ब्लड वॉल्यूम को अफेक्ट करते हैं, ब्लड वॉल्यूम को अफेक्ट करते हैं। आर्टेरियल ब्लड प्रेशर मींस यहां पे मैं किसकी बात कर रहा हूं फ्रेंड, जैसे मान लो यहां से वेंट्रिकल से क्या निकली, एओर्टा निकली, और इस ये एओर्टा कहां जाती है, नीचे जाती है, पेरिफेरी में जाती है नीचे, फिर आर्ट्रियोल्स में बदल जाती। अगर मान लो वहां का प्रेशर ज्यादा है, यहां से इसका प्रेशर बढ़ गया, या ये जो आर्टरी है इसको ग्रेट आर्टरी बोलते हैं, ये कंस्ट्रिक्ट होगी या पिचक गई आर्टरी, तो फिर क्या है, स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाएगा, क्योंकि ब्लड कम पंप होगा, इसको अधिक प्रेशर देना पड़ेगा, इसको अधिक वर्कलोड करना पड़ेगा, क्योंकि आगे ब्लड जा ही नहीं रहा, क्योंकि यहां का प्रेशर बढ़ चुका है। अगर ज्यादा प्रेशर हो गया तो ब्लड जा नहीं पाएगा, जिसकी वजह से भी क्या है, स्ट्रोक वॉल्यूम कम हो जाएगा। स्ट्रोक वॉल्यूम कम होगा तो कार्डियक आउटपुट अपने आप कम हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो इस प्रकार ये आर्टेरियल ब्लड प्रेशर बढ़ता है जब नीचे का, उसकी वजह से स्ट्रोक वॉल्यूम में चेंजेज होते हैं। दूसरी बात करें फ्रेंड, ब्लड वॉल्यूम। ब्लड वॉल्यूम का मतलब होता है कि हमारे बॉडी में जितना ब्लड है वो कम हो जाना। वो कम कैसे होगा, वैसे जो हमारे बॉडी का ब्लड वॉल्यूम मेंटेन कौन करती है, हमारी किडनी करती है। जब किडनी पढ़ेंगे कैसे करती है वो सारी बातें, जस्ट अभी याद रखना, किडनी करती है। ब्लड वॉल्यूम मान लो कम हो गया, कम कैसे होता है फ्रेंड, जैसे मान लो किसी को ब्लीडिंग होगी, एक्सीडेंट हो गया मान लो, एक्सीडेंट होते ही एक्सेसिव ब्लीडिंग होगी, वहां पे एक्सेसिव ब्लीडिंग हो गई, तो फिर एक्सेसिव ब्लीडिंग हो गई तो जो वीनस रिटर्न है वो कम होगा। वीनस रिटर्न, क्योंकि प्रेशर रिलीज हो गया ना, जब ब्लीडिंग हो रही है तो वीनस रिटर्न का प्रेशर रिलीज हो गया, प्रेशर रिलीज हो गया तो एट्रियम में ब्लड कम पहुंचेगा, ब्लड कम पहुंचेगा तो स्ट्रोक वॉल्यूम भी कम होगा, स्ट्रोक वॉल्यूम कम होगा तो कार्डियक आउटपुट अपने आप कम हो जाएगा। कई बार क्या होता है, मान लो छोटी मोटी ब्लीडिंग हुई, छोटी मोटी ब्लीडिंग हुई, तो उससे क्या होता है, उस स्ट्रोक वॉल्यूम को मेंटेन करने के लिए पल्स रेट या हार्ट रेट बढ़ जाती है, हार्ट रेट बढ़ जाती है, जिससे क्या है, वीनस ड्रेनेज बढ़ता है, वीनस ड्रेनेज बढ़ता है तो स्ट्रोक वॉल्यूम अपने आप बढ़ जाता है। बट एक्सेसिव ब्लीडिंग हो, सीवियर ब्लीडिंग हो, तो तब क्या होता है, फिर पल्स बढ़ेगी, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, हार्ट फेल हो जाएगा, शोक में चला जाएगा पेशेंट। क्या बोलते हैं उस कंडीशन को, शोक बोलते हैं फ्रेंड। जब ब्लड वॉल्यूम फॉल हो जाता है, डाउन हो जाता है, तो उसको बोलते हैं शोक। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। इन कंडीशन में भी क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम कम होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम कम होगा तो कार्डियक आउटपुट कम होगा। समझ में आ गया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वीनस रिटर्न, वीनस रिटर्न की अभी हमने बहुत बात की। वीनस रिटर्न मतलब जो सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा के द्वारा जो राइट एट्रियम में जा रहा है, वो भी किसको अफेक्ट करता है, कार्डियक आउटपुट को। अब वीनस रिटर्न को कौन अफेक्ट कर रहा है फ्रेंड, ग्रेविटी। ग्रेविटी मान लो, ग्रेविटी के अगेंस्ट जाता है वीनस ड्रेनेज, ग्रेविटी के अगेंस्ट जाता है वीनस ड्रेनेज, तो हम अपराइट पोजीशन में रहेंगे, मान लो सीधे खड़े रहेंगे तो वीनस ड्रेनेज कम होगा, वीनस ड्रेनेज कम होगा। अगर हम सोई हुई अवस्था में, लेटी हुई अवस्था में होंगे तो वीनस ड्रेनेज ज्यादा होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा या स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा। ये एक दूसरे से लिंक है, वीनस रिटर्न बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा। ठीक है, तो ये ग्रेविटी का भी इसमें अफेक्ट होता है। दूसरी बात करें, स्केलेटल मसल पंप। स्केलेटल मसल पंप फ्रेंड, ये खासकर लोअर लिम्स में होते हैं, हमारे जो पैर हैं उनमें होते हैं। उसमें क्या होता है, जो वेन आती है ऊपर, जो वीनस
ड्रेनेज लेके या वीनस रिटर्न लेके ऊपर आती है हार्ट में। तो यहां पे क्या होता है, जो स्केलेटल मसल है, स्केलेटल मसल अगर मान लो प्रॉपर लिम्स की हलचल नहीं है, कोई एक्सरसाइज नहीं है, तो वो क्या करती है, रिलैक्स हो रहती है। मसल्स क्या होती है, रिलैक्स हो रहती है। मसल रिलैक्स होगी तो उनको प्रॉपर प्रेशर, जो वीनस वेन है, उनको जो प्रॉपर प्रेशर नहीं मिलेगा। बट क्या है, अगर मान लो स्केलेटल जो मसल है वो स्ट्रेच होगी, मान लो स्ट्रेच होगी, स्केलेटल मसल स्ट्रेच होगी, जैसे मान लो लिम्ब की आप प्रॉपर एक्सरसाइज कर रहे हो, तो उसकी वजह से जो स्ट्रेच होगी, स्ट्रेच होते ही वहां का क्या है, प्रेशर बढ़ेगा। प्रेशर बढ़ते ही वहां पे क्या है, वीनस रिटर्न बढ़ जाएगा। वहां पे क्या है, वीनस रिटर्न, स्केलेटल मसल जैसे स्ट्रेच होगी फ्रेंड, तो वहां पे क्या है, वीनस रिटर्न बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा, वीनस रिटर्न बढ़ेगा। किसकी वजह से, जो स्केलेटल मसल है वो क्या हो रही है, स्ट्रेच हो रही है। स्केलेटल मसल क्या हो रही है, वहां पे स्ट्रेच हो रही है, कंप्रेस हो रही है, जो क्या करती है, किसको कंप्रेस कर रही है, जो वेन है उसको कंप्रेस कर रही है, तो उसका प्रेशर बढ़ रहा है, जिसकी वजह से वीनस रिटर्न बढ़ जाता है। वीनस रिटर्न बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा। ठीक है फ्रेंड। दूसरी बात करें रेस्पिरेशन पंप। रेस्पिरेशन पंप में क्या होता है फ्रेंड, जैसे हम सांस लेते हैं, सांस लिया, सांस लेते ही चेस्ट है एक्सपैंड होता है, फूलता है, फूलेगा ना फ्रेंड। जैसे ही चेस्ट एक्सपैंड हुआ तो ये सुपीरियर वेना केवा इंफीरियर वेना कहां है, चेस्ट में ही है। जैसे ये फूला, जैसे ये फूला ना, तो इनमें क्या होगा, सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा में क्या है, नेगेटिव प्रेशर। नेगेटिव प्रेशर मतलब जो बाहर का प्रेशर है वो कम हो जाएगा। जैसे मान लो ये इसमें प्रेशर पड़ रहा है, ये और एक्सपांड हुआ तो इसका भी प्रेशर कम हुआ, तो इसका प्रेशर कम हुआ तो जो सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा के अंदर भी प्रेशर कम होगा, क्योंकि वो भी एक्सपैंड होगी। कौन एक्सपैंड होगी, सुपीरियर वेना केवा और इंफीरियर वेना केवा भी एक्सपैंड होगी। वो दोनों एक्सपैंड होगी तो यहां पे वीनस रिटर्न भी कम हो जाएगा। वीनस रिटर्न स्लो होगा, प्रेशर से नहीं आ पाएगा जितना उसको आना चाहिए, जिससे क्या होगा, कार्डियक आउटपुट अफेक्ट होता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये सारी चीजें होगी। इसके बाद लास्ट आता है हार्ट रेट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये तो बहुत ही मेजर डिटर्मिनेट फैक्टर है जो कि कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करता है। ठीक है फ्रेंड, अब यहां पे एक एक की बात करते हैं। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम की बात करें तो इसमें आता है पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक। सिंपैथेटिक क्या करता है फ्रेंड, सिंपैथेटिक हार्ट रेट को बढ़ाता है। जस्ट मैं बता दूं, लिखने की आवश्यकता नहीं ना। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम क्या करता है, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक होता है। जो पैरासिम्पैथेटिक है वो क्या करता है, हार्ट रेट को बढ़ाता है। हार्ट रेट बढ़ेगी तो कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा। ठीक है, कार्डियक आउटपुट मतलब बीट बढ़ेगी, बीट बढ़ेगी तो पंपिंग बढ़ेगी, पंपिंग बढ़ेगी तो स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ेगा तो कार्डियक आउटपुट बढ़ेगा। और जो पैरासिम्पैथेटिक है वो कम करता है हार्ट रेट को। दूसरी बात करें हार्मोन्स, हार्मोन्स में जैसे एड्रेनलिन हार्मोन, एड्रेनलिन हार्मोन क्या करता है, हार्ट रेट को बढ़ाता है, जिससे क्या है, कार्डियक आउटपुट बढ़ता है। जेंडर की बात करें, मेल और फीमेल में जो फीमेल होती है फ्रेंड उसकी हार्ट रेट ज्यादा होती है। जो फीमेल होती है उसकी हार्ट रेट क्या होती है, ज्यादा होती है। वो क्यों होती है वो बाद में बात करेंगे। हार्ट रेट इसकी ज्यादा होती है फीमेल की, जिसकी वजह से फीमेल में क्या होगी, कार्डियक आउटपुट ज्यादा होगा। नेक्स्ट बात करें एज। छोटे बच्चे होते हैं फ्रेंड, एक एडल्ट के अपेक्षा छोटे, इन्फेंट, जितना छोटा बच्चा होगा उसकी पल्स रेट या हार्ट रेट ज्यादा होगी और एडल्ट से ज्यादा होगी। और जो बच्चे हैं, जैसे इन्फेंट है उसकी ज्यादा है, 200 के आसपास होती है। फिर जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसकी हार्ट रेट कम होती जाती है और एडल्ट में 72 के आसपास आ जाती है। तो एज भी अफेक्ट करती है किसको,
हार्ट रेट को, हार्ट रेट किसको अफेक्ट करती है? कार्डियक आउटपुट को। यहां पे बात करें बॉडी टेम्परेचर की, बॉडी टेम्परेचर भी फ्रेंड क्या करते हैं? हार्ट रेट को अफेक्ट करते हैं। 1 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ने पर, 1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ने पर 10 बीट्स पर मिनट बढ़ जाती है। मतलब पल्स रेट आपको पता है जैसे कोई व्यक्ति के बुखार आता है, फीवर आता है, एकदम बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो उसकी हार्ट रेट, उसकी पल्स रेट, उसकी बीट बढ़ जाती है। तो 1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर बढ़ने पे 10 बीट्स, 10 पल्स बढ़ जाती है। ठीक है फ्रेंड, तो ये ध्यान रखना। उसके बाद बात करें पोजिशनल, पोजीशन की बात करें फ्रेंड, पोजीशन की बात करें तो हम जैसे स्टैंडिंग पोजीशन में, मान लो अपराइट पोजीशन में है, अपराइट पोजीशन में है, तो हार्ट रेट उसमें क्या होती है? ज्यादा होती है। हार्ट रेट क्या होती है? ज्यादा होती है अपराइट पोजीशन में। तो फ्रेंड ये था कार्डियक आउटपुट। आशा करता हूं कि समझ में आया होगा। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके जरूर बताओ फ्रेंड। यार पहले पढ़ा हमने हार्ट साउंड, समझ में आ गया होगा। उसके बाद कार्डियक आउटपुट, स्ट्रोक वॉल्यूम के बारे में बात की। अब स्ट्रोक वॉल्यूम को कौन कौन अफेक्ट कर रहे हैं, वीनस रिटर्न को कौन कौन अफेक्ट कर रहे हैं, हार्ट रेट को कौन कौन अफेक्ट कर रहे हैं, और ये तीनों मिलके फिर किसको अफेक्ट करते हैं? कार्डियक आउटपुट को अफेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड कैसी लगी क्लास कमेंट करके जरूर बताना। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करना, और जितना हो सके यार सब्सक्राइब करो, लाइक करो और वीडियो को शेयर करो। तो दोस्तों मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय, लव यू, टेक केयर।